जी देखिए, ये सेटअप है हैवी ड्यूटी, एक्स्ट्रा हैवी ड्यूटी सेटअप। इसमें हमने क्लाइंट को दिया है 4 HP क्रॉम्पटन ग्रीव्स की मोटर। ये देखिए, लोग कहते हैं कि आती नहीं 4 HP, जी है 4 HP क्रॉम्पटन ग्रीव्स। साथ में हमने दिया लॉयन का प्लंजर पंप, सिरामिक प्लंजर पंप 18-14 वाला। साथ में हमने दिया इनको हैवी ड्यूटी लॉयन की पाइप है। देखिए, ये भी लॉयन की पाइप है कपलिंग के साथ। साथ में फिल्टर, ये लॉयन की फोम बोतल, ये लॉयन की नोजल और ये लॉयन की कार्चर टाइप में गन, हैवी ड्यूटी। ये आज सेटअप जा रहा है भोला भाई को मालदा, हबीबपुर करके जगह पड़ती है। अगर आपको भी इतना एक्स्ट्रा ड्यूटी हैवी सेटअप चाहिए, आपको आना पड़ेगा दिल्ली एवरेस्ट इंजीनियरिंग एंड इक्विपमेंट्स, लॉयन। थैंक यू।